बेरोजगारी से परेशान होकर एक 23 साल के लड़के ने पंखे में रस्सी डालकर एक ही झटके में पंखा उतार कर बेच दिया। च्युइंगम खाते वक्त पेट भी सोचता होगा, साला मालिक ऐसा क्या खा रहा है जो नीचे नहीं आ रहा। हाय रे उसकी होठों की वो लाली, बाद में पता चला विमल खाती थी साली। हम भारतीय आसानी से किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। सोते हुए व्यक्ति से भी पूछ लेते हैं, सो रहे हो क्या। आधी रात को किचन में कुछ खाने को जाओ तो सारे बर्तन ऐसे आवाज करते हैं जैसे उनकी बहन बेटी छेड़ दी हो।